के आसपास रख लेंगे। ये जलना नहीं चाहिए, ठीक है। ये जल गया तो फिर खराब हो जाएगा। अब जो है हम क्लीन करके अब इसको यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपकी जो वीडियो है वो है नेटवर्क वायर कनेक्टर पे। ये कनेक्टर लगा हुआ है, इसका कनेक्टर उतार के यहाँ पे जो है कनेक्टर लगा हुआ नहीं है, यहाँ पे ये कनेक्टर हम फिक्स करेंगे। तो कैसे करेंगे वो मैं बताता हूँ आपको। तो ये जो कनेक्टर है इसके ऊपर पहले हम हल्का सा जो है सोल्डर लगा लेंगे। सोल्डर लगा के इसके ऊपर हम हल्का सा पीपीडी से जो है पहले सोल्डर कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको बाहर निकालेंगे। तो इसको बाहर निकालने के लिए अपनी एसएमडी का जो एयर है वो बंद कर देंगे और हीट जो है वो 280 के आसपास रख लेंगे। ये जलना नहीं चाहिए, ठीक है। ये जल गया तो फिर ख़राब हो जाएगा मामला। अब जो है हम जो है इसके ऊपर जो है हीट देते हैं। हाथ को शेक करते रहना, हाथ को मूव करते रहना, हाथ को बिल्कुल भी एक जगह पे स्टक नहीं रखना। ठीक है, ये निकल गया बाहर बिल्कुल सही। अब हम क्या करेंगे, जहाँ में लगाना है यहाँ पे हम इसे माउंट करेंगे। तो यहाँ पे माउंट करने के लिए सबसे पहले हम जो है इसको जो है एकदम साफ़ करेंगे, क्लीन करेंगे। इसको एकदम क्लीन करेंगे, इसके ऊपर फ्लक्स डाल के इसको डी सोल्डर वायर से एकदम साफ़ करेंगे। ये एकदम क्लीन हो गया। अब इसको थोड़ा सा हम थिनर से जो है एकदम क्लीन कर देंगे। क्लीन करके अब इसके ऊपर हम शोल्डर से थोड़ा सा शोल्डर लेंगे और शोल्डर लगाएंगे इस तरीके से। अभी से फिर साफ करते हैं।
पे फ्लक्स लगाएंगे हल्का सा। जो हमारा जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर को लेके इसको मीटर रखेंगे इस तरीके से। ठीक है, अब इसके ऊपर हम हीट मारेंगे। अपने अभी लग गया। ठीक है, ये देखो ये लग चुका है। हल्का सा इसको जो है हम थोड़ा सा फोल्ड कर देते हैं आयरन से। ये मेरा लग चुका है कनेक्टर, क्लीन कर देते हैं। कनेक्टर जो है लग गया मेरा, बिल्कुल अच्छे तरीके से कनेक्टर लग चुका है, ना ही जला है, कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, ये देखिए ये कनेक्टर लग चुका है, देखिए। ठीक है, बिल्कुल सही वे में कनेक्टर लग गया है, एकदम बढ़िया तरीके से। आपको मेरी वीडियो कैसी लगे, अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर एंड कमेंट्स करें। थैंक यू।